الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين اللہ کے احترام برادران ملت، گزشتہ دو جمعۃ المبارک کے مواقع پر میں حاضر نہ ہو سکا. ایک جمعۃ المبارک میں تو ہمارے پاکستان کے ایک جید عالم دین تشریف لائے تھے، ان کا خطبہ آپ نے سماعت کیا ہوگا، اور دوسرے جمعے کے دن میرے قریبی پڑوسی اللہ کو پیارے ہو گئے، تو پڑوس کے جہاں اور بہت سارے زندوں کے حق ہیں، وہاں جانے والوں کا بھی حق ہے کہ ان کی تدفین میں، نماز جنازہ میں، ایصال ثواب میں شرکت کی جائے. اس لیے اس سے فریضہ کی ادائیگی کی وجہ سے حاضری نہ ہو سکی. اس سے پہلے ہم ایک موضوع پر گفتگو کر رہے تھے، بعض لوگوں نے اس کے بارے میں پوچھا کہ اس پر دوبارہ آپ نے گفتگو نہیں کی. وہ موضوع تھا مچھر کی تخلیق. اس پہ میں نے بہت سارے اہل علم کو دعوت فکر بھی دی تھی، سائنس کے طلباء اساتذہ کو بالخصوص، کہ وہ اپنی اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں، ہمارے علم میں اضافہ کریں. بعض لوگوں نے اس میں کچھ لکھ کر بھیجا بھی، اور لیکن اکثر حضرات نے یقیناً سوچا تو ہوگا لیکن ہمیں بتایا نہیں. لہٰذا اس معاملے میں جو کچھ میری ناقص رائے ہے وہی آپ کے گوشت گزار کروں گا. اللہ جل شانوں کا ارشاد ہے، وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا، ہم نے زمین اور آسمان اور جو کچھ اس کے درمیان ہے کوئی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی. گویا کائنات کے ایک ایک ذرے اور ایک ایک کیڑے مکوڑے سے لے کر کے اشرف المخلوقات انسان تک، فرشتوں تک، ہر چیز کی پیدائش کا کوئی مقصد ہے. تو جب ہر چیز کی پیدائش کا مقصد ہے، اپنے اس خطبے میں میں نے سائنس کے حوالے سے تفصیل بتائی تھی کہ یہ مچھر کیسے مراحل سے گزر کر کے آگے جاتا ہے، اور اللہ جل شانہ نے اس مچھر کی تخلیقی اس پروسیس، اس عمل میں کتنی کمال سے اس کی حفاظت کی ہے، ایسی کمال سے اس کی حفاظت کی ہے، ایسے اس کو ہنر بتایا کہ اس کے پاس باقاعدہ چاقو کی طرح سے اس کے منہ کے اندر ایسے بلیڈ لگے ہوئے ہیں جو کاٹ کر کے خون جذب کرتا ہے، اور اس میں خون کو گاڑا بھی نہیں ہونے دیتا. وہ چیز بھی اللہ نے اس کے منہ کے اندر رکھ دی تھی. تو اس سے انسانی ذہن یہ سوچ سکتا ہے کہ کیا اس ادنا سی مخلوق جس کی تخلیق میں اللہ نے اس کو پورا تحفظ اور پوری طرح سے انسان کا گویا خون چوسنے کے لیے مسلح کر دیا، آخر اس کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ یہ پیدا کیوں ہوا؟ کیا انسانوں کو اذیت دینا مقصود تھا؟ تو سامعین کرام، یہ بات ہرگز نہ تھی. اس مچھر کی تخلیق اور اس کے عمل اور اس کی زندگی کے گوشوں پر نظر ڈالیں تو کئی پہلوؤں پر ہم انسان اس مچھر کے سامنے شرمندہ ہو جاتے ہیں.
یہ ادنا سی مخلوق ہے, اس لیے اللہ نے کہا ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودتا فما فوقها. اللہ کو اس بات میں کوئی حیا محسوس نہیں ہوتا کہ اللہ اپنی مخلوق میں سے مچھر یا مکچر سے بھی کم تر کسی مخلوق کا ذکر کر دے, چونکہ یہ کم تر مخلوق بھی اتنی اعلیٰ تر مخلوق ہے اپنی تخلیق کے اعتبار سے کہ آدمی برتا ہے حیرت میں پڑ جاتا ہے. لیکن اس کا تقابل جب اس کے رویے سے, اس کے عمل سے, انسانی رویوں سے اس کا تقابل کیا جائے تو ہم میں سے انسانوں کی ایک غالب اکثریت ایسی ہے جس کے رویے, جس کا گزرانے اوقات مچھر سے ادنا تر ہے. اس مرحلے پر تو مچھر بھی سوال کر سکتا ہے کہ یا اللہ اس انسان کو کیوں پیدا کیا تھا, مجھے تو پیدا کیا, میں تو کوئی کام کرتا ہوں, تیرے بنائے ہوئے ضابطے کے تحت چلتا ہوں, پر تو نے اس انسان کو کیوں پیدا کیا جس کو تو نے اشرف المخلوقات کا تاج بنایا, اس کا عمل اس کا ذرا مجھ سے تقابل کیا جائے تو پھر بتایا جائے کہ مچھر اعلیٰ ترین مخلوق ہے یا انسان اعلیٰ ترین مخلوق ہے. آج ہم اسی موضوع پر بات کو آگے بڑھائیں گے. یہ بات کہ مچھر صرف انسان کا خون چوستا ہے یہ بات بھی درست نہیں ہے, اور یہ بات بھی درست نہیں ہے کہ ہر قسم کا مچھر ہر وقت انسان کے پیچھے پڑا رہتا ہے. اول بات یہ ہے کہ اللہ جل شانہ نے جو مچھر کو پیدا فرمایا اس میں جو مذکر اور مونس ہے, مذکر کے منہ میں اللہ نے سرے سے وہ بلیڈ ہی نہیں رکھا جس سے وہ انسان کو کاٹ کر کے خون چوس سکتا ہے. لہذا جتنے بھی مذکر مچھر ہیں, میل مچھر ہیں دنیا میں جتنے, آج تک کسی مچھر نے کسی انسان کو کاٹا ہی نہیں ہے. اب صرف وہ ہے مونس مچھر کے منہ میں اللہ نے وہ بلیڈ رکھا ہوا ہے جس سے وہ انسان کے جسم کو کاٹ کر کے شگاف ڈال کر کے اس سے خون چوستی ہے, لیکن وہ بھی صرف انسانوں کے خونوں پہ نہیں پلتی. وہ مچھر, وہ جو اس کی مادہ مچھر ہیں, وہ بھی مختلف, یہ جو نیکٹر جس کو کہا جاتا ہے, یہ جو پھولوں کا جوس ہے وہ یہ بھی چوستی ہے, اور حیوانوں کا خون وہ یہ بھی لیتی ہے, اور اس کے بعد انسان سے تو ڈر بھی ہوتا ہے, انسان تو حملہ بھی کر دیتا ہے, وہ تو حیوان کو ترجیح دیتے ہیں اور بالآخر مجبور ہو کر کے انسان کا خون لیتی ہے. مگر انسان کا خون کب لیتی ہے؟ انسان کا خون اس وقت لیتی ہے کہ جب اس کو اپنی نسل کی بقا کے لیے پروٹین کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے خون کو ضرورت ہے کہ اس میں پروٹین آئے تاکہ وہ انڈے دے کر کے اپنی نسل کو آگے پروان چڑھائے. ورنہ اگر یہ ضرورت نہ ہو تو وہ مادہ مچھر بھی, وہ بھی انسان کو نہیں کاٹتی, وہ اس کو خون کی ضرورت نہیں ہے. اس بات کو یہیں رہنے دیجئے اور اس سے دوسری طرف چلیں, پھر آپ کو پتا چلے گا اس مچھر کی بات چیزیں بڑی عجیب و غریب ہیں. میں نے اشارہ کیا تھا ایک بات کی طرف, اس مچھر کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس کی مادہ ساری الگ رہتی ہیں, نر سارے الگ رہتے ہیں. یہ مخلوط سوسائٹی کے قائل نہیں ہے, یہ آپس میں مل جل کر, یہ مرد اور عورت جس طرح ہمارے انسانوں کی سوسائٹی ہے, یہ انسانوں کی طرح سے جس طرح مغربی معاشرے نے ہمیں جو کلچر دیا ہے کہ مرد اور عورت ایک ساتھ رہیں, یہ کو ایجوکیشن کے بھی خلاف ہے. مچھروں کے ہاں کو ایجوکیشن نہیں ہے, مچھروں کے ہاں مخلوط سوسائٹی نہیں ہے, یہ اپنے طور پر مچھر الگ رہتے ہیں, نر الگ رہتا ہے, مادہ الگ رہتی ہے. اور ہوتا کیا ہے, میں اس کے ان تفصیلات میں جانے کے بعد صرف اتنا بتا دیتا ہوں, ہوتا یہ ہے کہ جب ان کو نسل کی بقا کے لیے, آگے بڑھوتری کے لیے نر اور مادہ کے ملاپ کی ضرورت ہوتی ہے, اس وقت یہ مادہ ایک خاص خوشبو چھوڑتی ہے فضا میں, وہ خوشبو نروں کے پاس جاتی ہے, ان کا گروہ ہوتا ہے, ان کا اس وقت آپس میں ملاپ ہو جاتا ہے. اب مچھر کے اس رویے کو سامنے رکھیں کہ مچھر کی مادہ کے جسم سے جب اللہ چاہے گا, وہ نظام ہے, اس کے جسم سے خوشبو نکلے گی تو اس وقت نر اس طرف جائے گا, ورنہ نر اپنے اسی ہجوم میں رہتا ہے, وہ اپنے گروہ میں رہتا ہے, ادھر نہیں جاتا. سامعین کرام ذرا اس مرحلے پہ ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے اس بات کو سوچئے, یہ تو مچھروں کا کردار الگ ہے, مگر ایسی مخلوق کہ جس کے لیے آپس میں ملنا وہ اشرف المخلوق انسان ہے, اور اس میں اگر عورتیں اور مرد آپس میں ملیں اور مرد اور عورت کے آپس میں جنسی رغبت کے لیے کوئی ایسی خاص خوشبو انسانی جسم سے خارج نہیں ہوتی, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مرد اور عورت کہیں تنہا ہوں تو اس میں تیسرا شیطان ہوتا ہے.
ऐसी मखलूक के जिनके लिए अल्लाह ने कायदा उसूल बनाया है, उस कायदे उसूल की वो खिलाफ वर्जी नहीं करते, वो मखलूक तो अलग रह दी है, मगर ये इंसान और मगरब से मुतासर इंसान, ये मगरबी माशरत से ये मुतासर इंसान, ये सोसाइटी जिसमें मर्द और औरत आपस में मिल करके रहते हैं, ये कितनी खतरनाक और कितनी खौफनाक बात है। और फिर यही नहीं कि आपस में मिलके रहते हैं, बल्कि अब सूरत हाल ये है, ऐसी खुशबुएं इस्तेमाल की जाती हैं, औरतें मुअत्तर जिस्म के साथ माशरों में सोसाइटी में घूमती हैं। और यही नहीं, इसमें मैं एक दफा नॉर्वे गया तो वहां पर, वहां का एक मेंबर पार्लियामेंट था, लार्स रीसे उसका नाम था, मैंने सुना कश्मीर कांस पे वो काफी काम कर रहा है, तो मैं उससे मिलने गया, तो मैं पाकिस्तान से कोई इत्र लेके चला गया। हमने कहा मुसलमानों का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका उस्वा ही है, किसी से मेहमान से मिले, खां गैर मुस्लिम भी है, उसको कुछ पेश कर लिया जाए। मैंने उसको इत्र पेश किया तो उसने मुझसे फौरन पूछा, फॉर मेल और फीमेल, ये औरतों के लिए है या मर्दों के लिए? तो मुझे तो पता ही नहीं था ये औरतों और मर्दों का कोई अलग भी इत्र होता है या खुशबू अलग है। मैंने कहा फॉर बोथ, दोनों के लिए ही है। तो उस पर बड़ा वो हंसा, लेकिन जो लोग मेरे साथ गए थे उन्होंने कहा आपको पता नहीं था कि ये मर्दों का परफ्यूम और होता है, औरतों का परफ्यूम और होता है। मैंने कहा हमें क्या पता इन बातों का, ये तो पहले बता दे। उन्होंने कहा आपने पहले बताया था कि हमने इसको इत्र देना है, ये होता था हम आपको बता के ले जाते। हाँ, अब वो इस मेरी सादगी पर हंस रहा था, इसलिए कि बोझ वो कहते हैं मर्दों और औरतों की इत्र एक नहीं होती। क्यों? अब जो मगरब के आवारा माहौल ने, कंपनियों ने जो इत्र बनाए हैं, औरतें वो इत्र इस्तेमाल करती हैं जो मर्द को अपनी तरफ खींच सके, और मर्द वो परफ्यूम इस्तेमाल करता है जिससे औरत की उसकी तरफ रगबत हो सके। ये इस माशरत में ये हो रहा है। आप जरा खुद इस बात का अंदाजा करें, इस बात को जो आज माहौल पैदा हो रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले इस पर कदम लगाई थी। ये बातें जो बाद में आने वाली हैं, निगाह नबूवत ये सब कुछ देख रही थी, क्यामत तक मिल्लत में, इस मिल्लत इस्लामिया में क्या फितने रोनमा होने वाले हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब फितनों की पहले निशानदेही फरमा दी, फरमाया मर्द ऐसा इत्र इस्तेमाल करें जिसकी, जिसका रंग जाहिर न हो उसकी खुशबू फैले, और औरतें ऐसी खुशबू इस्तेमाल करें कि जिसका रंग तो जाहिर हो मगर खुशबू ना फैले, कि औरत कहीं चले तो वो खुशबू ना फैले। इसीलिए आप जरा अंदाजा फरमाएं कि जब कोई किसी मखलूत माशरत में मर्द और औरत खुशबू लगा करके एक साथ एक दफ्तर में काम करते हैं, क्या वहां फितने का अंदेशा है या नहीं है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल मरतु इला इज़्तातरत फमर्रत बिल मजलिस फहिया कदा, रवाह तिर्मिज़ी, इमाम तिर्मिज़ी ने इस हदीस को नकल किया। रसूलुल्लाह ने फरमाया जब कोई औरत खुशबू लगा करके मजलिस से गुजरे तो फहिया कदा, यानी अज़ानिया, गोया के वो जना की दावत दे रही है। औरत अगर कोई भी खुशबू इस्तेमाल करके मजलिस से गुजरे, आम शहरी मजलिस की बात नहीं है, मस्जिद में देखें कितना तकद्दस का माहौल है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा शाहिदत इहदा कुन्नल मस्जिद फला तमसन्न तीब, औरतों सिहाबियात मेरी बेटियों, मिल्लत की बेटियों, मेरी बात को गौर से सुनो, इदा शाहिदत इहदा कुन्नल मस्जिद फला तमसन्न तीब, याद रखो जब मस्जिद में आना तो मस्जिद में खुशबू लगा के ना आना। हालांकि मर्द के लिए आम हालत में जब मखलूत इस्तेमाल वहां इजाजत है, लेकिन जहां मर्द और औरत मस्जिद में, जब रसूलुल्लाह के जमाने में इजाजत थी, अगर औरत मस्जिद में भी आए तो वो खुशबू लगा के नहीं आ सकती, तो वो मगर बैंक में जाके बैठती है। आज सूरत हाल ये है, मुख्तलिफ कंपनियों ने, फ्रेंचाइज ने, बैंकों ने औरतों को बना सजा करके वहां एक शो पीस के तौर पर रखा हुआ है। ये हमारी गैरत के लिए चैलेंज है। क्या मर्द मर गए हैं? क्या मर्द कोई बैंक में काम करने वाला नहीं है? ये एक साजिश है, और ये मुल्क मिल्लत के हया को तार तार करने की कोशिश की जाती है। आज आप देखिए कौन सा बैंक है जिसमें मखलूत इस्तेमाल नहीं है, औरतें वहां काम नहीं कर रही हैं। ये वो सूरत हाल है कि अगर हम अपनी सोसाइटी का तकाबल अगर हम मच्छरों की सोसाइटी से करें तो शर्मगी तो होती है, माथे पर पसीना तो टपकता है कि हम किस माशरत में रह रहे हैं। वो जिस माशरत को मच्छर भी पसंद नहीं करता, ये अशरफुल मखलूकात, इंसान ने अपने लिए क्या कुछ कर रखा है। ये मच्छर का एक किरदार था, मगर फिर पीछे उस नुक्ते की तरफ दोबारा आ जाएं। कौन सा नुक्ता? कि खून यकीनन ये चूसते हैं, मगर चूसते किस वक्त हैं?
जब इनको जरूरत पड़े, और जरूरत के बगैर ये मादा मच्छर भी किसी को नहीं छेड़ती। जरूरत उस वक्त जब उसकी जिंदगी का सवाल होता है, जब उसकी बका का सवाल होता है। अगर उसकी जिंदगी और बका का मामला ना हो तो मादा मच्छर भी किसी का खून नहीं पीती। इसका जरा तकाबल करें कि मच्छर भी बिला जरूरत किसी को तकलीफ नहीं देता। जब उसकी जिंदगी का सवाल आता है, जब उसको प्रोटीन की जरूरत होती है, उस वक्त वो इंसानों की तरफ रुख करता है। आप जरा इंसानी माशरों में देखें कि हम बिला जरूरत अशफल मखलूकात इंसान होने के बावजूद हम अपने फायदे की खातर दूसरे इंसानों को कितना तकलीफ दे रहे हैं। इंसान ये कहता है मैं अशरफुल मखलूकात हूं, मगर ये दूसरे इंसान को कितनी तकलीफ देता है। मैं दूर की बात नहीं करता, करीब की बात है। अभी इलेक्शन हुए, आपने देखा इलेक्शन की जो सूरत हाल थी। इलेक्शन में इस हलके में पूरे आजाद कश्मीर की पुलिस को बुला लिया गया। इतनी पुलिस को बुलाने की जरूरत क्या थी, और बुलाया गया। जिस तरह वो हमारे कॉलेज में खार फिरे हैं, दो दिनों तक ना उनके लिए पीने का पानी, ना उनके लिए बाथरूम का इंतजाम, ना सोने की जगह। आखिर वो पुलिस वाला इंसान नहीं है। अगर तुम पूरे आजाद कश्मीर की पुलिस को यहां बोला, पहली बात यह जरूरत ही नहीं पुलिस की, इतनी पुलिस बुलाने की। अगर बुलाया है तो उनकी रिहाइश का इंतजाम करो, वो फरिश्ते नहीं है। उनको खाने की जरूरत है, उनको बाथरूम की जरूरत है, उनको रात को आराम की जरूरत है। वो जो आदमी कहीं जाता उसके पीछे पड़ जाते हैं, मुझे अपने साथ ले जाओ। मुझे एक पुलिस वाला यहां मिला शाम को किराके की नाल के उधर नीचे बल्दी आठ डबे, तो कहने लगा खुदा के लिए मुझे किसी महफूज मुकाम पर पहुंचाओ, मैं डरता हूं। मैंने कहा तुम्हारे पास रफल भी है, डरते क्यों? कहा मुझे डर है, मुझे किसी मुकाम पर पहुंचाओ। ये मैं समझता हूं उस यूनिफॉर्म की भी तोहीन है। वो यूनिफॉर्म वो इस मुल्क की नुमाइंदा यूनिफॉर्म है, खा वो पुलिस हो या फौज हो। उस पुलिस वाले की बेआबरुई, वो यहां बाजारों में फिरते रहे पूरी पूरी रात है, ये बेआबरू क्यों किया गया? मैं एक दफा हकीम सईद साहब के मतों में कराची गया, मुझे उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी। उन्होंने कहा हमारे यहां अगर यूनिफॉर्म में कोई आदमी आ जाए तो हम उसकी बारी का इंतजार नहीं करते, उसको पहले बुला लेते हैं, क्योंकि ये यूनिफॉर्म इस मुल्क के तकद्दस की अलामत है। ये अलामत आप जरा अंदाजा फरमाएं, यानी बिला जरूरत लोगों को ऐसे अजाम में डाला हुआ है। मेरे साथ जो स्टाफ था वो हमें तीन आदमी की जरूरत थी, छह आदमी बैठे हुए मेरे साथ, तीन ठीटर रहे थे, कह रहे थे बताए हम क्या करें। मैंने कहा करने का काम ही कुछ नहीं है, जिन्होंने तुम्हें भेजा है ये उनको सोचना चाहिए था कि हम इंसानों को क्यों जहमत दे रहे हैं, क्यों तकलीफ दे रहे हैं। ये इसलिए कि शायद इंतजामिया को खतरा था कि हम पहले की तरह से ओएसटी न हो जाए। मुझे तो ये लगता है, और कोई बात अपने मामूली से मफाद की खातर आप इतने लोगों को तकलीफ में मुसीबत में डाले हुए हैं। ये तो कुछ भी बात नहीं है उस रवैये के खिलाफ कि जो इंसानों में रूह जमीन पर रवा रखा हुआ है। इस मुल्क में जो करप्शन है, इस मुल्क में जो रिश्वत है, इस मुल्क में जो लूट कसूट है, क्या इस मुल्क के करोड़पति लोग, इस मुल्क की जो इस ससना के साथ मैं कहता हूं सारी ब्यूरोक्रेसी भी ऐसी नहीं है, लेकिन जो इस मुल्क के जो अफसरान जो खजाना लूट रहे हैं, क्या उनको इसलिए खजाना लूट रहे हैं कि उनके पेट में रोटी नहीं है? क्या इसलिए करप्शन करते हैं? जो टैक्स बताते हैं पाकिस्तान के करोड़पति, वो मुझसे कम टैक्स देते हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान के बहुत बड़े लीडर ने टैक्स दिया, वो जो मैंने टैक्स दिया उससे 10 गुना कम था। अरबपति वो जो टैक्स छुपाते हैं, इस मुल्क के जो वसाइल पर काबिज हैं, जो इस मुल्क में गरीब का खून चूसते हैं, क्या इसलिए खून चूस रहे हैं कि उनकी जिंदगी का मसला है? नहीं नहीं, वो इसलिए खून चूस रहे हैं कि उनकी ये हिर्स खत्म नहीं होती, ये हिर्स खत्म नहीं होती। तो अगर इस मरहले पर आप तकाबल करें उस मादा मच्छर के साथ, उन करोड़पति, उन करप्ट हुक्मरानों की, उन करप्ट ब्यूरोक्रेसी की, कि जो इस मुल्क को लूट रहे हैं और करोड़ों अरबों रुपए हजम करने के बावजूद भी डकार भी नहीं लेते, तो क्या आप कहेंगे कि ये मच्छर ज्यादा बुरा है या इंसान ज्यादा बुरा है? ये सोचना पड़ेगा। ये वो मरला है जहां हमें सोचना पड़ता है। ठीक है, मच्छर खून लेती है, लेकिन उस वक्त लेती है जब उसको प्रोटीन की जरूरत है। लेकिन इंसान जब ये गिर जाए तो ये ऐसे मकाम पे गिर जाता है, अरबों खरबों के बैरूने मुल्क भी अकाउंट से और जायदाद का पता नहीं, फिर भी भूखे कुत्तों की तरह से मुल्क के सरमाए पर पड़े हुए हैं। ये भूखे भेड़िए पड़े हुए हैं। इन भूखे भेड़ियों का तकाबल आप अगर उस मादा मच्छर से करें तो मानना पड़ता है कि नहीं, वो मादा मच्छर हमसे बेहतर है।
वो बवक्त जरूरत लेती है, और उसने कहीं भी बिला जरूरत कहीं किसी का खून जज़ब नहीं किया। लेकिन साथ ही साथ इस मरहले भी जरा तवज्जो दें कि वो जो भी खून लेती है वो अपनी बखा के लिए लेती है, लेकिन मच्छर को पैदा तो अल्लाह करता है, लेकिन मच्छर की पैदाइश का माहौल इंसान पैदा करता है। पैदा तो अल्लाह ने किया, क्योंकि उसने हर चीज को मुकम्मल तखलीक अता फरमाई है, उसके तखलीकी अमल में कोई कमी नहीं होगी, लेकिन इन मच्छरों की पैदाइश का असबाब कौन फराम करता है? असबाब इंसान फराम करते हैं। आप थोड़ी देर जरा तवज्जो फरमाएं कि ये जो हमारी किराके की नाल है, पिछले अरसे में मुझे किसी ने बताया, आज से तकरीबन 40 साल 50 साल पहले, वो कहते हैं हम किराके की नाल में गुसल किया करते थे, या इतना साफ शफा पानी होता, ये क्या ये सारा पानी क्या ये गटर का पानी आता था? नहीं नहीं, ये सारा पीछे चश्मों का पानी आता है। ये किराके की नाल को आलूदा किसने किया? ये मच्छरों की आमाज का किसने बनाया? मच्छरों की पैदाइश का माहौल किसने फराम किया? ये इंसान ने किया। ये अल्लाह की जात मच्छरों को नहीं फैलाती, ये तो इंसान खुद मच्छरों को फैला रहा है। उन ममालिक में ख्वा वो गर्म हो या सर्द, जिन्होंने अपने माहौल को साफ सुथरा रखा हुआ, वहां कहीं मच्छर का नाम निशान नहीं है। मगरब में चले जाएं, शायद आप कई कई महीनों तक वहां रहें, वहां मच्छर का कोई तसव्वुर नहीं है, क्योंकि वहां इंसानों ने गंदगी नहीं फैलाई है। लिहाजा मच्छर को खुदा की जात नहीं फैला रही है, ये फैलाने का एहतमाम सारा खुद इंसान कर रहा है। और इसमें जो इजाफी बात अभी आ गई है कि इनमें जो मादा मच्छर हैं उसमें भी एक मखसूस मच्छर होती है जो बीमारी फैलाती है, ये मलेरिया भी हर मादा मच्छर के काटने से नहीं होता, वो मखसूस मच्छर हैं, वो मच्छरों में बहुत कम होती है, वरना हम में से सारे मलेरिया का शिकार हो जाएं, वो भी एक महदूद सी मकदार है। लेकिन अब जो डेंगू मच्छर आ गया, कहते हैं ये बहुत खौफनाक मच्छर है, और ये खौफनाक मच्छर भी अल्लाह ने हमारी इस्लाह के लिए शायद पैदा किया हो। ये इतना खौफनाक मच्छर है, पिछले दिन मुझे किसी ने बताया कि मेरे एक अजीज को आके लड़ा, उसने कहा यूं लगा जैसे गोली लग गई है, ऐसा खौफनाक मच्छर है। मगर ये खौफनाक मच्छर ये इधर आजाद कश्मीर में रावलाकोट में भी आने वाला है, अभी सर्दी हो गई, लिहाजा सर्दियों में इसकी आमद बंद हो गई है, लेकिन ये रावलाकोट में भी आएगा। लेकिन इसके लिए जो बेस है, इसका एयर बेस कौन सा होगा? इसका एयर बेस यही हमारा नाला है, ये यहीं पनपेगा, यहीं पलेगा, इसकी फैक्ट्री यहीं लगेगी, और चूंकि फैक्ट्री यहीं लगेगी और लिहाजा जो नाला बाजार का कल्चर है अब उसके लिए भी एक खतरा है। नाला बाजार में जिस तरह से नीम उरिया हमारी बास ख्वातीन जाती थीं, अब ये चैलेंज उनके लिए होगा। ऐसी ख्वातीन जिन पर उनके शोरों का भी कोई कंट्रोल नहीं है, वालदेन का कंट्रोल नहीं है, और इस मुल्क की सोसाइटी का कोई कंट्रोल नहीं है, और इस मुल्क की लेडीज पुलिस का कोई कंट्रोल नहीं है, इंशाल्लाह उनको कंट्रोल करने के लिए डेंगू मच्छर आ गया है, डेंगू मच्छर आ गया, आने वाला है। उन खातिन सबको बता दें कि वो डेंगू मच्छर उसने कहीं दूर से परवाज नहीं करनी है, लॉजिस्टिक सपोर्ट हमने उसको दे दी है, नाला बाजार में उसने थोड़ा सा फ्लाई करके अपने निशाने पर जाके हिट कर देना है। अब जो खातून यहां फिरेगी, आप देखना, अगर एक खातून को डेंगू मच्छर लड़ गया तो उसके बाद अगर नीम और यहां कोई आपको यहां खातून नजर आई तो फिर आप देख लेंगे। तो क्या फिर इसका मतलब यह नहीं हुआ कि अल्लाह की जात मच्छरों को इसलिए पैदा कर दी है ताकि इस मच्छर के जरिए से माहौल की आलूदगी को कम किया जाए, और जो लोग आलूदा माहौल पैदा कर रहे हैं वो आलूदगी से बचें। ये फजा की आलूदगी भी है और अखलाक की आलूदगी भी है। अब कोई खातून गर्मियों का मौसम आप आने दें, फिर पता चलेगा कि डेंगू मच्छर क्या करेगा, और ज्यादा डेंगू मच्छर का हमला नाले बाजार में होगा। और एक हमला हो गया इंशाल्लाह, जो हम एक अरसे से अपीलें करते थे वो सारी अपीलें पूरी हो जाएंगी। हमारी इंतजामिया तो पुलिस कुछ नहीं करेगी, लेकिन अल्लाह की पुलिस डेंगू मच्छर वो काम कर लेगा। लिहाजा ये जितनी भी चीजें हैं ये मैं इंसानों के लिए, इंसानों की तंबी के लिए हैं, इंसान के इस निजाम के फैलाई हुई आलूदगी को कंट्रोल करने के लिए है। सामने करा जब हम इस मौजू पे बात करते हैं, इस पहलू पे जाते हैं, तो यूं लगता है कि ये तो मच्छर हमसे अफजल हो गया, ये मच्छर इसकी बात आते हैं, इसके बाद रवैये ऐसे है कि हम इंसान
खां जितना भी कहें कि हम पढ़ लिख गए हैं और हम बड़े बड़े ओहदों पर फायज हो गए, हमारे पास बड़ी बड़ी डिग्रियां आ गई हैं और हमारे पास बहुत दौलत माल और असबाब आ गया है, लेकिन मच्छर के किरदार से हमारा तकाबल किया जाए तो फिर मच्छर ये पूछने का मुस्तहिक है वो के पूछे कि या अल्लाह इस इंसान को क्यों पैदा किया था, इसने जो दुनिया में खून बहाया है इतना खून मच्छरों में दुनिया में नहीं चूसा है जितना इंसान इस जमीन को खून से रंगीन कर रहा है, जितनी लालच इंसान में है इतनी मच्छर में नहीं है, लेकिन फिर भी इस इंसानियत के दामन में ऐसे चमकते हुए हीरे हैं जिनकी तरफ नजर डालें तो इंसानियत का भरम रह जाता है, उन इंसानों की तरफ नगाह डालें। इसका मतलब यह नहीं कि मच्छर इंसान से अफसल हो गया, नहीं नहीं, इंसान वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को बहुत तकरीम अता फरमाई है, इसलिए कि इस आदमियत के इस गुलिस्तान में ऐसे गुले सरसब्द हैं जिन पर नगाह पड़े तो फिर इंसानियत की अजमत आदमी के दिलो दिमाग को मुअत्तर कर लेती है। उन्हीं अजीम तरीन इंसानों में से एक वो इंसान है जिसके लिए जिसका तज़किरा अगले महीने में बिलखसूस ज़िलहज्जा में होगा और जिससे कुर्बानी भी मंसूब है, और ये वो इंसान है जिसके लिए अल्लाह ने फरमाया इन्ना इब्राहिमा कान उम्मतन कानतन लिल्लाह हनीफा, कि ये इब्राहिम ये एक फर्द नहीं है, ये उम्मतन कानजा ये फरमा बरदारों का रहनुमा है, और ये वो इंसान है जिसका नारा यजा इन्ना सलाती व नुसुकी व महया या ममात लिल्लाह रब्बिल आलमीन, के मेरा इन्ना सलाती मेरी नमाज मेरी कुर्बानी मेरी जिंदगी और मौत सारी रब के नाम पर है, मेरी जिंदगी का एक एक लम्हा रब के नाम पर होता। एक तरफ तो वो लोग हैं जो इंसानियत का खून चूसते हैं, मर्ग एक तरफ इब्राहिम वो है कि जो अपना खून पसीने का कमाया हुआ पैसा जब तक उसके दस्तरखान पर मेहमान ना आए वो नवाला मुंह की तरफ नहीं ले जाता, वो है इंसानियत की अजमत। वो उसको अल्लाह ने फरमाया वत्तखज़ल्लाह इब्राहिम खलीला, अल्लाह ने इस इब्राहिम को दोस्त बना लिया, अल्लाह ने किसी और मखलूक के लिए ये नहीं कहा कि मैंने मच्छर को दोस्त बना लिया, हाँ तखलीक जरूर है मगर वो अदना तरीन मखलूक है, लेकिन फरमाया कि अल्लाह ने इब्राहिम को दोस्त बना लिया चूंकि दोस्ती का हक जैसे इब्राहिम ने अदा किया उससे इंसानियत की अजमत दोबाला हो गई। इब्राहिम के सामने अगर कोई आके अल्लाह का जिक्र करें, फरिश्ते आके अल्लाह का जिक्र करें, एक दफा जिक्र करें, इब्राहिम कहें अच्छा इसके बाद दोबारा जिक्र करो, ये जो खास आप तरावियों में पढ़ते हैं वो कौन सी दुआ होती है, तस्वीर तरावी वो क्या होती है, सुभान अदिल मुल्क वल मलाकूत, सुभान अदिल इज्जत वल अजमत वल हैबत वल कुदरत वल किबरिया वल जबरूत, ये सारी तरह ये जो तस्बीह है ये कहते हैं सबसे पहले ये तस्बीह फरिश्तों ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने पढ़ी, जब फरिश्तों ने इब्राहिम के सामने पढ़ी एक दफा पढ़ी तो इब्राहिम वजद में आ गए। ये है इंसानियत की अजमत जिनकी जिनके दामन कर्म से इंसानियत का भरम कायम है। इब्राहिम ने कहा दोबारा पढ़ो, कहा क्या दोगे, कहा ये मेरा बकरियों का आधा रेवड़ ले जाना एक मरतबा मेरे रब का वो तराना दोबारा सुना दो, फिर फरिश्तों ने दोबारा सुनाया, फिर कहा अब एक दफा और सुनाओ दिल सहर नहीं हो रहा है, ये है वाला कद करम ना बनी आदम, ये इंसानियत के चेहरे का झोमर है, ये इंसानियत के माथे का वो झोमर है कि जिसको देख करके इंसानियत बजा तौर पे फख्र करती है। एक तरफ वो लालची लोग हैं जो करोड़ोंपति होने के बावजूद इंसान का खून चूस रहे हैं, एक तरफ इब्राहिम है जो सारा कुछ रब के नाम पर लुटाने के लिए तैयार है। ये इब्राहिम कहता है अच्छा ऐसा जो बाकिया रेवड़ है ये भी ले लो, एक दफा ये तराना फिर सुना दो, फरिश्तों ने फिर सुना दिया, कहा अभी भी तबीयत सैर नहीं हुई है। जिस तरह दुनिया के कुत्ते सारी दुनिया के खजाने समेटने के बावजूद भी सैर नहीं होते, अल्लाह का आशिक अल्लाह का फरमा बरदार बंदा भी अल्लाह के जिक्र से उसकी तबीयत कभी सैर नहीं होती। ये इंसानियत के अदना तीन अफराद का एक पहलू है, वो इंसानियत के आला तीन अफराद का दूसरा पहलू है। कहा और तो अब इब्राहिम के पास पहने हुए कपड़ों के अलावा कुछ नहीं है, हाँ तुम ये तराना सुनाते रहो मैं बकरियों के लिए चरवा बन के तुम्हारे साथ चलता रहूंगा। इसलिए अल्लाह ने फरमाया यदि तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फातमहुन, के इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपने रब ने कई बातों से आजमाया फातमहुन, तो अल्लाह ने जब उन्होंने उस पर अपने आप को कामयाब कर दिया जब वो आजमाइश में पूरे हो गए तो अल्लाह ने फरमाया इन्नी जाएलुका लिन्नासे इमामा, तुम क्यामत तक इंसानों के लिए रहनुमा हो।
तुम इमाम हो। ऐसे लोग जिनका ताल्लुक वास्ता खुदा की जात के साथ ये मजबूत हो जाए, उनको दुनिया की कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती। ऐसी चीजें जिनका काम ही नुकसान पहुंचाना है, ये चीजें भी उनके लिए आगोश मादर की तरह से साबित होती हैं। क्या वो वाकया आपके सामने नहीं है कि आग का अलाव है, नमरूद ने ऐसी आग जलाई कि कई मील ऊपर से परिंदा जो गुजरता था वो जल करके राख होकर नीचे गिर जाता था, मगर उस दहकती हुई आग में जब इब्राहिम गए, आग का काम जलाना है, मगर अल्लाह के दोस्त जिसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत की आग जल रही हो, उसको दुनिया की आग क्या जहन्नम की आग भी नहीं जला सकती। इब्राहिम वहां गए और वहां से सालिम, उनके लिए अल्लाह ने नार को गुलजार बना दिया। ये इस बात का पैगाम है कि इंसानों का एक ग्रोह वो है जो दुनिया के कुत्ते हैं, जो दुनिया को समेट करके कभी उससे उनका जी नहीं भरता, खा कितने भी वसायल हो, कितना बैंक बैलेंस हो और कितनी जायदाद हो, मगर वो सैर नहीं होते। और दूसरा अल्लाह का वो बंदा है जिसके दिल में दुनिया की कोई रगबत नहीं है, जो सैर चश्म है वो रब के नाम पे सब कुछ लुटाने के लिए तैयार है। लिहाजा उसी इब्राहिम की याद में अभी कुर्बानी आने वाली है, उस कुर्बानी की तैयारी करें। तफसीली बात तो अगले जुमे होगी, लेकिन इस दफा ये बता रहा हूं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस कुर्बानी को जो बंदा अल्लाह से वफा करे, खुदा उसको किस तरह से अजमत अता फरमाता है। बेवफाओं को खुदा ऐसे मिटा देता है, आज उनका नाम लिया जाए तो लोग लानत भेजते हैं, लोग उन पे हमेशा तू तू करते हैं, लेकिन जिसने अल्लाह के साथ मोहब्बत का रिश्ता निभा दिया, अल्लाह ने क्यामत तक उसको सुरखरू कर दिया। क्यामत तक नहीं, उनकी सुरखरू का मंजर तो रोजे हशर पता चलेगा, हिसाब किताब के बाद पता चलेगा कि क्या मकाम है। लेकिन जिन लोग जो इसके बरक्स हुए उनको खुदा ने बेनिशान कर दिया, उसी इब्राहिम की निशानी उसकी याद ये कुर्बानी की सूरत में है। और कुर्बानी में अभी उसमें कुछ रियायत पैदा हो गई है। इस मुल्क में जो सोना चांदी महंगा हुआ, नसाब की रकम बढ़ गई है, पहले 20-25 हजार थी, अब हो गई तकरीबन 64,600 रुपए। लेकिन ये जरूर नहीं 64,600 रुपए तो आप में से शाद और नादरी किसी के पास जमा होगा, मुझे यकीन है 64,600 रुपए। अब ये महंगाई की जो कैफियत है, जो मौजूदा हुकूमतें जो कुछ कर रही हैं, इन्होंने दो वक्त की रोटी के लिए भी इंसानों को मोहताज कर दिया है। लेकिन इतना भी ना देखें, नसाब को ना देखें, अब इब्राहिम की कुर्बानी को देखें, इब्राहिम की कुर्बानी को देखें, और उस कुर्बानी को जो याद करेगा इंशाल्लाह वो भी अल्लाह का महबूब और पसंदीदा हो जाएगा। लिहाजा अभी से कुर्बानी का एहतमाम कर लीजिए, ताकि इंसानियत के उस अजीम इंसान को खराज अकीदत पेश किया जाए और अल्लाह की बख्शियो मगफरत की भीख भी मांगे जाए। अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुस सुन्नत।